Would you like to get 100% marks in your final examinations? Do you want to improve your grade? In both cases, you have to visit my following platforms for your improvement. Among them, one is my YouTube educational channel, Unique Style of Teaching. The second one, Facebook page, Unique Style of Teaching. The third one, a group on Facebook, Unique Style of Teaching. Today I am going to upload a video on bearing. Important formulae and key points on bearing have already been uploaded. Question number one. O is the origin, this is the north. This is A. And angle between N and A is 33 degrees. This is B, and angle here is 28 degrees. Here C, angle here is 44 degrees.
angle between, this is D point, angle between N and D is 39 degree. The figure shows the positions of O, comma A, comma B, comma C and D. State the bearing of Part A, A from O, B part, B from O, and C part, C from O, and in D part, D from O. In part one, A from O, it means your starting point is this line and your destination is this one, which is A. So take a start and stop here. In first part, the bearing A of A from O, the angle is given, which is 33 degree. So when you will describe it in bearing, the bearing of A from O will be 033 degree. This is simple your answer, because you are supposed to write your answer in three digits. For second part, B from O, it means your starting point is same, which is north, and you have to come up to this line, which is known as representative line. This is the origin. This is your north. North is always your starting point, and you have to move up to your representative line, which is OB. For this, the first quadrant, which is like this, I may mark it as dark one, as red one. This complete angle is 90 degree, this one. So we have to move up to here. 90 plus 28 will give you the bearing of B from O. The working will be 90
plus 28, it will be 118 degrees. This is your desired bearing. For part C, C from O, your starting point is the same and you have to travel up to C. So take a start from your origin, from your north, and cross the A, then cross the B and come to up to this line, which is a representative line. It is C. This is a straight line, and again up to this line, first quadrant 90, then second, then third, 90 plus 90 plus 90, up to this line you have angle 270 degree, but 44 is not required. So for bearing of this, you have to subtract 44 from 270. The working will be 270 degree minus 44 degree is equal to 226 degree. This is the bearing of C from O. Next part, the last one, D from O. Your starting point is north, that is O, and you have to come up to D. Take a start from here, that is north, which is the O origin. You have to cross A, cross B, cross C, then stop here, because this is your desired destination, which is D. We know complete rotation is 360, but 39 is unwanted. Just I am going to dark it with black pen. You must subtract 39 from 360 in order to get the bearing of D from O. 360 minus 39, the answer is 321 degree. You are requested to subscribe my channel. Please do sharing of my videos, give me positive comment on my channel and my videos as well. If you want online services, teaching online services, then you can call me at my cell number, which is 0321 5838 264. Now I will explain this video in Urdu as well. ओ लेवल मैथमेटिक्स में बेयरिंग में मैं पहले दो वीडियोस अपलोड कर चुका हूँ. एक वीडियो में इम्पोर्टेंट फार्मूलाए हैं और एक वीडियो में इसके मेन की पॉइंट्स हैं. अगर आप बेयरिंग अच्छे तरीके से देखना सीखना चाहते हैं तो उन दोनों वीडियोस को अच्छे तरीके से देख लें, क्योंकि ये काफ़ी टेक्निकल टॉपिक है. अगर आपको बेसिक कॉन्सेप्ट्स इसके क्लियर हैं तो देन आप ईच एंड एवरी क्वेश्चन को अच्छे तरीके से कर सकेंगे. लेकिन अगर आपके बेसिक कॉन्सेप्ट्स ठीक ना हो तो फिर आपको हर क्वेश्चन में प्रॉब्लम आएगा. क्वेश्चन मैं अभी आपको उर्दू में एक्सप्लेन करता हूँ. ये टू लाइंस हैं जो कि मैंने
रेड मार्क किया हुआ है, दिस इज़ द ओरिजिन। और यहाँ से एक लाइन निकलती है जो कि ए तक जाती है और ओ ए लाइन ये कहलाती है। और यहाँ पे एंगल 33 डिग्री दिया हुआ है। इसी तरह ओ से बी तक एक लाइन आती है, इस लाइन का नाम ओ बी लाइन है और ये इसका मार्किंग है, दैट इज़ 28 डिग्री एंगल। सिमिलरली ओ से एक ओरिजिन से एक लाइन निकलती है और सी तक जाती है और इसका एंगल फ्रॉम दिस वन, इस लाइन और इस लाइन के दरमियान एंगल 44 है। ओरिजिन से निकलने वाली फोर्थ लाइन विच इज़ डी, तो ओ डी इस लाइन का नाम है और यहाँ पे जो एंगल है इसका मार्किंग कर दिया गया है, दैट इज 39। चार पार्ट हैं इस क्वेश्चन के अंदर। पहले पार्ट में वो पूछता है जी कि ए फ्रॉम ओ, आपने फ्रॉम के बाद वाला जो वर्ड है इसके ऊपर आपने कंसंट्रेट करना होता है। ये बड़ा इम्पोर्टेंट है कि यहाँ से आपका स्टार्टिंग पॉइंट होता है, ऑलवेज स्टार्टिंग पॉइंट आपका फ्रॉम के बाद वाला वर्ड होगा। ए फ्रॉम ओ, आपने ओ से चलना है, ओ मीन ये लाइन, ओ एन जो है नॉर्थ वाली लाइन, नॉर्थ आप हमेशा आपका स्टार्टिंग पॉइंट होता है। नॉर्थ से आपने कहाँ तक जाना है, उस वक्त तक हमने मूव करते रहना है जब तक हमें ए ना मिल जाए। अब यहाँ से हमने अपना जर्नी स्टार्ट किया और इस लाइन पहली लाइन के साथ जब हम टच किया हमने तो हमारी ए के साथ मुलाकात हो गई। इट मीन ओ ए ये रिप्रेजेंटेटिव अल्फ़ाबेट है, ओ ए एक लाइन है जो कि हमारा डिज़ायर्ड डेस्टिनेशन था और यहाँ पे आकर हमने स्टॉप कर गए। अब यहाँ पे एंगल गिवन है विच इज़ 33 डिग्री। अब बेयरिंग हमेशा आपके पास थ्री डिजिट्स में होता है, ये आपको पहले भी मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ। अब आपने इसका सिंपल आंसर देना है 0 33 डिग्री विद डिग्री साइन, ये आपका बेयरिंग हो गया फर्स्ट पार्ट के अंदर। सेकंड है बी फ्रॉम ओ। अब देखिए अपने स्टार्टिंग पॉइंट हमारा ओ है नॉर्थ, जो कि मैंने मार्क किया हुआ है, वहाँ से स्टार्ट करेंगे आप अपना जर्नी, दिस वन। यहाँ से जब हमने स्टार्ट किया एक लाइन के साथ हमारी मुलाकात हो गई, ये ए लाइन है, ये हमारा डेस्टिनेशन नहीं था इसलिए हम नहीं यहाँ रुकेंगे, नहीं आगे चलेंगे। जब नेक्स्ट हम गए ये क्वाड्रेंट वाली लाइन है, ये इसके ऊपर कुछ मार्किंग नहीं है। उसके बाद इस लाइन को क्रॉस करते हुए आगे गए, नेक्स्ट वाली लाइन पे जब हम पहुँचे तो हमारा बी के साथ मुलाकात हो गया। ये ओ बी लाइन है तो ये रिप्रेजेंटेटिव लाइन ऑफ अल्फ़ाबेट होती है, यहाँ पर आगे हम रुक जाएंगे। अब जब एंगल फाइंड करने जाएंगे तो ये मैंने इसको रेड मार्क कर दिया है, ये वाला जो पूरा एंगल है ये हमारे पास 90 है। 90 के बाद भी हम आगे मूव किया है हमने, वो कितना है, दैट इज़ 28। तो 90 प्लस 28 से आपको इसका बेयरिंग मिल जाएगा। क्या वर्किंग होगा इसका, इसका वर्किंग होगा जी 90 प्लस 28 इज़ इक्वल टू 118 डिग्री, जो कि आपका डिजायर्ड बेयरिंग है। इसके बाद थर्ड आपका पार्ट है सी फ्रॉम ओ, आपने ओ से चलना है और सी तक आपने मूव करना है। ओ पे गए हैं, ये हमारा नॉर्थ है, ये हमारा ओ का पॉइंट है, यहाँ से मूव किया हमने, करते करते सबसे पहले हमारे साथ एक साथ मुलाकात हुई, यहाँ पे हम नहीं रुकेंगे। उसके बाद आगे चलेंगे, आगे चल के बी वाली लाइन से मुलाकात होगी, यहाँ पे भी नहीं रुकेंगे और चलते चलते नेक्स्ट हम सी पे पहुँचे, यहाँ आके हम रुक जाएंगे। अब आप देखें कि ये वाला जो है आपके पास 90, ये वाला भी 90 है, ये वाला भी 90 है। इट मीन ये टोटल यहाँ से लेके नॉर्थ से लेके यहाँ तक, अगर यहाँ तक हम आएँ तो हमें एंगल मिलता है 270 डिग्री। 270 डिग्री में हमें 44 तो नहीं चाहिए, बिकॉज ऑफ कि हम यहाँ जाके रुक गए थे। चलें जी, वर्किंग क्या होगा, वर्किंग इसका होगा 270 माइनस 44, तो आंसर हमारा आ जाएगा 226 डिग्री। नेक्स्ट है डी पार्ट, डी फ्रॉम ओ, हमारा स्टार्टिंग पॉइंट ओरिजिन ही है, हम ओ से स्टार्ट करेंगे और डी तक हम इसको मूव करते हुए जाएंगे। अब यहाँ से मैंने लिया स्टार्ट जब किया तो सबसे पहले यहाँ आ गए, ए वाली लाइन है, यहाँ हम नहीं रुकेंगे। इसके बाद आगे जाएंगे, आगे जाके बी से मुलाकात होगी, बी वाली लाइन पे भी हम नहीं रुकेंगे, आगे चलेंगे।
आगे जाके यहाँ पे सी के साथ मुलाकात होगी, सी पे भी हमारा स्टॉपिंग पॉइंट नहीं है, ये हमारा डेस्टिनेशन नहीं है, हम क्या करेंगे आगे मूव करते जाएंगे। जब यहाँ तक पहुँचेंगे तो हमारी मुलाकात डी से हो जाएगी, तो इट मीन ये हमारा डेस्टिनेशन पॉइंट था, यहाँ आगे हम रुक गए। अभी हमें कंप्लीट जो रोटेशन होती है सर्कल की, एंगल की, उनका जो सम है हमारे पास 360 डिग्री होता है, लेकिन याद रहे कि 360 में हमें 39 नहीं चाहिए। हम क्या करेंगे कि 39 पे जाकर इसको माइनस कर देंगे। 360 द टोटल सम ऑफ रोटेशन एंगल्स माइनस 39 इज इक्वल टू 321 इज योर डिजायर्ड आंसर। वीडियो के एंड पे मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे चैनल को काइंडली सब्सक्राइब जरूर करें, मेरे चैनल पे कमेंट करें, मेरे वीडियो पे कमेंट करें और मेरे वीडियो का शेयरिंग करें। अगर आपको ऑनलाइन टीचिंग सर्विसेज रिक्वायर्ड हो तो उसके लिए मेरा सेल नंबर है 0321 5838 2 6 4। थैंक यू वेरी मच।